आपने अगर एक बार ये राजस्थानी लहसुन की चटनी बना के खा ली ना, बता रही हूँ एकदम बवाल चीज है। बवाल तो घर पे मैं रोज मचाती हूँ, चलो आज थोड़ा खा के भी देख लेते हैं। सबसे पहले हमें लहसुन को छीलना है। ये काम आप अपने छोटे भाई बहन से भी करा सकते हो। फिर उसे एकदम अच्छे से कूट लेंगे और डालेंगे इसमें नमक, लाल मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर। लहसुन तो मम्मी ने पहले ही छील के रखा था और हम सब कुछ मिक्सी में ही ग्राइंड करेंगे, क्योंकि आलस मेरी रेसिपी का मेन स्पॉन्सर है। तेल गर्म हो जाए तो डालेंगे जीरा और हमारा प्रिपेयर्ड पेस्ट। इसे हमें तेल छोड़ने तक कुक करना है और लास्ट में फ्रेश धनिया और नींबू का रस डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो तेल में हमने लगा लिया जीरे का तड़का और हमारा आलसी पेस्ट। इसको हम जब तक घूरते रहेंगे जब तक वो शर्म के मारे तेल ना छोड़ दे। तो हमारी राजस्थानी लहसुन की चटनी तैयार है। टेस्ट करके देखते हैं। नींबू थोड़ा ज्यादा हो गया, पर इसका चटपटा और तीखा टेस्ट, उफ, मजा ही आ गया। इसको मैं दूंगी 9.5 आउट ऑफ 10।